लिजर्ड, इसे हिंदी में छिपकली कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये दीवारों और छतों पर रेंग सकती है और छोटे कीड़े पकड़कर खाती है। अर्थवर्म, इसे हिंदी में केंचुआ कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये मिट्टी में सुरंग बनाकर रहते हैं और इसे पौधों के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता है। स्नेल, इसे हिंदी में घोंघा कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये धीरे धीरे चलता है और अपनी पीठ पर खोल लिए रहता है, जिससे खुद को बचा सकता है। स्कॉर्पियन, इसे हिंदी में बिच्छू कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये रात में ज्यादा सक्रिय होता है और अपने डंक से छोटे जानवरों को रोक सकता है। क्रोकोडाइल, इसे हिंदी में मगरमच्छ कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये पानी और जमीन दोनों पर रह सकता है और बहुत ताकतवर शिकारी है। चामेलियन, इसे हिंदी में गिरगिट कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये अपना रंग बदलकर खतरे से खुद को बचा सकता है। क्रैब, इसे हिंदी में केकड़ा कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये साइड में चलता है और समुद्र किनारे छिपकर शिकार करता है। लॉबस्टर, इसे हिंदी में झींगा कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये अपने मजबूत पंजों से शिकार पकड़ता है और अपने घर की रक्षा करता है। इंसेक्ट, इसे हिंदी में कीड़ा कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये बहुत छोटे होते हैं लेकिन कुछ पौधों के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं। स्पाइडर, इसे हिंदी में मकड़ी कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये जाल बनाकर कीड़े पकड़ती है और बहुत चालाक शिकारी होती है। मोल, इसे हिंदी में छुछुंदर कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये जमीन के अंदर सुरंगों में रहते हैं और कीड़े खाते हैं। कैटरपिलर, इसे हिंदी में इल्ला कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये पत्ते खाते हैं और धीरे धीरे सुंदर तितली में बदल जाते हैं। स्लग, इसे हिंदी में स्लग कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये घोंघे जैसे होते हैं लेकिन बिना खोल के धीरे धीरे चलते हैं। कॉकरोच, इसे हिंदी में तिलचट्टा कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये अंधेरे में रहते हैं और बहुत तेज दौड़ सकते हैं। सेंटीपीड, इसे हिंदी में सेंटीपीड कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये कई पैरों से तेजी से रेंग सकते हैं और अपने शिकार को पकड़ते हैं। मिलीपीड, इसे हिंदी में मिलीपीड कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये खतरा महसूस होने पर खुद को गोल कर लेते हैं और अपने पैर दिखाकर डराते हैं। लीच, इसे हिंदी में जोंक कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये पानी में रहती है और खून चूसकर अपना पेट भरती है। मॉनिटर लिजर्ड, इसे हिंदी में गो कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये तेज और चालाक शिकारी हैं और जमीन पर रेंगते हैं। फ्रॉग, इसे हिंदी में मेंढक कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये जमीन और पानी दोनों में रह सकते हैं और कीड़ों को खाते हैं। न्यूट, इसे हिंदी में जलीय छिपकली कहते हैं। प्यारे बच्चों, ये पानी के पास रहती है और छोटे कीड़ों को खाती है।